कमर की तकलीफ आप टैबलेट खा खा के काम चला रहे हैं। मैं तो कमर की तकलीफ बहुत है, टैबलेट नहीं, मैं बहुत कम टैबलेट लेता हूँ ऐसे। और आगे आइए, बॉडी लूज। ये अपने भांजे हैं। हाँ बताया इनको। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, ढीला रखिए ना, शरीर एकदम लूज। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लीजिए अंदर, छोड़िए बाहर पूरा। हाँ रोकिए मत, पूरा बाहर निकालिए। हाँ लीजिए, छोड़िए। हाँ ठीक है, सर इधर पैर इधर करिए। टाइट है ना शरीर में। शरीर एकदम ढीला रखिए, लूज। जितना बॉडी लूज रहेगा ना उतना सही होगा। ढीला कीजिए पूरा पैर। लूज कर दे, सीधा करिए उसको, पूरा सीधा। बॉडी लूज एकदम। हाँ लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, ढीला ढीला ढीला। हाँ लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, हाँ लीजिए, छोड़िए, हाँ लीजिए, छोड़िए। ठीक है, उल्टा हो जाइए, पेट के बल हो जाइए। हाथ पीछे। ठीक है, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लीजिए, छोड़िए, हाँ लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, हाँ लीजिए, छोड़िए। ठीक है, चलिए सीधे सो जाइए। शरीर एकदम ढीला रखना, ठीक है। हाँ ठीक है। काम पे चलेगा। आज पूरा दिन ड्यूटी तुम्हारी यही है? हाँ भाई। इंशाअल्लाह पढ़ लीजिए पूरा। चलिए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, बस। डराइए मत। ये वीडियो सही बना ना। चलिए, हाथ का बताइए, कौन सा हाथ का मसला है आपका? ये कम से कम 2-3 महीने दुख रहा है दवा नहीं है, ये मतलब वर्क करने में भी दुखता है मेरे को। ऐसा है, हाँ सही। लूज रखिए एकदम, ढीला कीजिए, एकदम ढीला कीजिए ना। हाँ लंबी सांस लीजिए, ठीक है, बताइए, चेक कीजिए, दबाइए। कुछ कम हुआ? हाँ कितना? काफी कम लग रहा है। काफी कम लग रहा है। सही। ठीक है। हाथ कहाँ दुख रहा था वो। अच्छा, एक कटर कटर आवाज बोल रही है, वो आएगी ना। इसमें से नहीं आती।